Hello friends, welcome to video lecture series of computer graphics. In today's session, we are going to talk about the oblique projection. We have already covered two videos on projections. Now this is my third part of projection. In last session, we talked about the parallel projection. Or usse pehle humne category of projection bhi study kari thi. Or we find that there are two broader category of the projection. One is parallel projection, another is perspective projection. In the case of parallel projection, what we find there, the center of projection is at infinite distance and projectors are parallel to each other. If we talk about the category of parallel projection are further categorized into two parts, oblique and orthographic. So in today's session, we are going to talk about the oblique projection, and in coming session, we are going to discuss about the orthographic projection. So without wasting the time, let's start the session. If somebody asks you what is oblique projection, oblique projection can be defined like that. Agar aapke projector or projection plane ke beech mein 90 degree angle nahi hai. In that case, in such type of projection, the projection is oblique projection. So here we can able to see the definition of the oblique projection, projection in which angle between the projector and the plane of projection is not equal to 90 degree. Such type of projection is called the oblique projection. So let's try to understand that thing with an example. Ek example se isko samajhne ki koshish karte hain. Suppose this is your plane of projection. This is my plane. Or the projector means the line emerging from the center of projection is not making 90 degree angle between each other. This is not going to be happen. Agar aisa nahi hai, such type of projection is called the oblique projection. Theek hai? Agar hamare projector aur plane of projection ke beech mein 90 degree angle nahi hai, tab us projection ko hum kya kehte hain? Oblique projection. So, अगर parallel projection की बात करें, parallel projection कुछ इस तरीके से होता है, इसमें हमारा जो center projection होता है, that is infinite distance, और most of the lines, line projectors कहते होते हैं, एक दूसरे के parallel होते हैं, but ये parallel तो है, लेकिन they are tilted at some angle, they are not directly projecting in this manner. अगर ये box है, box को अगर ध्यान से देखते हैं, तो मेरी जितनी भी projectors हैं, ये मेरे projectors हैं, rays जितनी भी हैं, ये कैसी हैं? अगर ये सीधी पड़ रही है ना, like in that way, it is making 90 degree angle. इस तरीके से 90 degree angle बनाती है, तो हम उसे क्या कह बोल देते हैं? That is orthographic projection. अगर ये 90 degree angle नहीं बनाती, और ये it is making some angle, ये कुछ angle बना रही है, in first type of projection is called the oblique projection. So, our projectors are parallel to each other, but they are not parallel to the plane. Plane ke parallel nahi hai. Or they are making one angle. The angle bana rahe. So, such type of projection ko hum kya bol dete hain? Oblique projection bol dete hain. Oblique ko hum slanting bhi bolte hain. Slanting matlab jaise wo hoti hai na, fisal patti hoti hai, slant hoti hai. तो वही फिसल पट्टी है स्लैंटिंग. सो होप सो ये ऑब्लिक प्रोजेक्शन का आइडिया समझ में आ गया होगा. इन द केस ऑफ ऑब्लिक प्रोजेक्शन देयर आर बेसिकली थ्री एक्सेस. हमारे यहाँ पे तो कितनी एक्सेस होती है? थ्री एक्सेस होती है. वो एक्सेस कौन कौन सी है? एक तो आपकी होगी वर्टिकल वाली, है वर्टिकल हॉरिजॉन्टल. एक तो आपकी एक्सेस कौन सी हुई? वर्टिकल हॉरिजॉन्टल और दूसरी ऑब्लिक यानी टेढ़े वाली. तो हमें ये बात समझ में आ गई. ठीक है, आगे मूव करते हैं. लेट्स मूव टुवर्ड्स द कमिंग टॉपिक्स. सो आपकी इस पर्टिकुलर इसमें ऑब्लिक एक्सिस को हम एक नाम से और जानते हैं, दैट इज रिड्यूसिंग एक्सिस. इट इज ड्रॉन आइदर एट द एंगल 30 डिग्री और 45 डिग्री. तो ये 35 डिग्री या 45 डिग्री एंगल किसके बात हो रही है, ये आपको कमिंग सेशन में आ जाएगा. सो लेट्स बिगिन टू ड्राइव दैट पर्टिकुलर केस.
इसका मैट्रिक्स कैसा होगा, वी विल सी दैट थिंग. सो लेट मी टेल यू सम बेसिक्स ऑफ दिस थिंग. सो यू कैन एबल टू सी हियर इन दिस पर्टिकुलर डायग्राम. अगर मैं इस डायग्राम की बात करूं, इस पर्टिकुलर डायग्राम में दिस इज माय प्लेन ऑफ प्रोजेक्शन, ये मेरा व्यू प्लेन है जिसमें आई वांट टू प्रोजेक्ट दिस पर्टिकुलर पॉइंट. मैं इस पर्टिकुलर पॉइंट को करना चाहता हूं, प्रोजेक्ट करना चाहता हूं. बट द प्रोजेक्शन शुड बी लाइक, कैसा प्रोजेक्शन होना चाहिए, ऑब्लिक प्रोजेक्शन. तो ये जो पॉइंट है ये इट इज मेकिंग 90 डिग्री एंगल है ना, तो ये जो पॉइंट है दैट इज ऑर्थोग्राफिक पॉइंट ऑफ दैट पर्टिकुलर पॉइंट, ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन पॉइंट है. और ऑब्लिक कौन सा होगा, ये वाला. सो हियर यू व्हाट यू फाइंड कि हम एक एंगल से क्या कर रहे हैं, इस पे प्रोजेक्शन बना रहे हैं. सो वी आर ट्राइंग टू फाइंड आउट दीज टू एंगल, जो एक एंगल से क्या फॉर्म हुआ है, इन दोनों एंगल्स की वैल्यूज को कंप्यूट करने की कोशिश करेंगे. सो यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि ऑब्लिक प्रोजेक्शन वैक्टर इज स्पेसिफाइड बाई टू एंगल, दो एंगल से बताते हैं हम उसको. और द पॉइंट विच इज गोइंग टू बी प्रोजेक्टेड इज एक्स वाई जेड, और आफ्टर प्रोजेक्शन जो हमें पॉइंट मिलेगा दैट इज एक्स पी इन वाई पी. सो लेट्स बिगिन द डेरिवेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर इक्वेशन. हम इस डेरिवेशन को समझने की कोशिश करते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट दिस पर्टिकुलर एंगल. मैं इस एंगल को फाइंड आउट करूंगा. अगर मैं इस पर्टिकुलर पॉइंट की बात करूँ, ये पॉइंट जो है ये कितना शिफ्टेड है यहाँ से, दिस मच डिस्टेंस और दिस मच डिस्टेंस, इतना डिस्टेंस क्या शिफ्टेड है. तो मुझे अगर इसकी वैल्यू मिल जाए और इसकी वैल्यू मिल जाए तो आई कैन एबल टू फाइंड आउट द एक्स पी और वाई पी पोजिशन. तो वट डू यू थिंक, कितना एक्स पी में कितना एक्स डायरेक्शन में ऐड करूंगा, दैट इज द वैल्यू ऑफ योर ए. सपोज अगर ये हमारा ए है और ये यहाँ पे बी है, उसको ए और बी मान लेते हैं. सपोज ऐसा कुछ है सिनेरियो, ये तो मेरा क्या हो गया यहाँ पे बी, और ये मेरा क्या है ए. तो मैं एक्स में ए ऐड कर दूं और वाई में बी ऐड कर दूं तो मैं इसी पॉइंट पे पहुंच जाऊंगा, है ना. सिमिलरली अगेन वही चीज, वही फॉर्मूला यूज करेंगे जो हमने बचपन में पढ़ा था. ये वही यही डायग्राम, यही ट्राइंगल है. मैंने इसको यहाँ पे थोड़ा सा जूम आउट कर लिया. सो अगेन पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले, फ्रॉम दैट फॉर्मूला जो बचपन में पढ़ा था उसी से हम इसको कंप्यूट करेंगे. सो कॉस फाई की वैल्यू की बात करें तो कॉस कितना होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है. उसमें ये बेस है आपका, ये आपका बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज है, ये हाइपोटेन्यूज हो गया और ये हमारा पी हो गया, ये मेरा पी हो गया. सो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज मतलब ए अपॉन एल कॉस फाई हो गया, और बी कितना है, बी सॉरी साइन थीटा कितना होता है, साइन फाई कितना होगा यहाँ पे, पी अपॉन एच. तो पी कितना है, बी बी अपॉन एच मतलब एल. तो फ्रॉम हेयर आई कैन एबल टू गेट द वैल्यू ऑफ दिस ए एंड बी. तो इनमें अगर ऐड कर दूँ किसमें, एक्स और वाई में, आई कैन एबल टू रीच दैट पर्टिकुलर पॉइंट. तो मैं इस पर्टिकुलर पॉइंट पे पहुंच जाता हूँ. सो फ्रॉम दिस डेरिवेशन आई कैन एबल टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ योर एक्स पी एंड वाई पी. एक्स पी और वाई पी कितना है, एक्स और वाई में कितना इंक्रीज है, ये ए वैल्यू और बी वैल्यू, और ए और बी की वैल्यू कितनी आ रही है, यहाँ से आ रही है. ए कितना निकल के आ रहा है, एल कॉस फाई, यहाँ पे एल कॉस फाई ऐड कर दिया एक्स डायरेक्शन में, और यहाँ से बी कितना निकल के आ रहा है, एल साइन फाई, उसमें एल साइन फाई क्या कर दिया, ऐड कर दिया. तो व्हाट इज एल, एल लेंथ ऑफ एल जो होती है वो डिपेंड करेगी किस पे, हमारे इस अल्फा एंगल पे, और प्लस जो हमारा डिस्टेंस है जेड डायरेक्शन में, ठीक है, दैट्स जेड कोऑर्डिनेट. और अल्फा पे हमारी एल की वैल्यू डिपेंड करती है. तो अगेन वही पंडित बद्री प्रसाद लगाएंगे और वी कैन एबल टू फाइंड आउट द टेन अल्फा. सो अकॉर्डिंग टू द डेरिवेशन, सो अकॉर्डिंग टू द डेरिवेशन व्हाट इज टेन, टेन इज पी अपॉन बी. हमारा यहाँ पे पी कितना है जेड और बी कितना हो गया एल. यहाँ पे आप यू कैन एबल टू फाइंड आउट टेन अल्फा इज जेड अपॉन एल. फ्रॉम हेयर आई कैन एबल टू गेट द वैल्यू ऑफ एल बिकॉज एल इज डिपेंडिंग ऑन वैल्यू ऑफ अल्फा एंड जेड. तो यहाँ पे ये हमारा जेड आ गया, जेड अपॉन टेन अल्फा, अल्फा टेन वन अपॉन टेन अल्फा को हम एल डैश लिख लेते हैं अपने डेरिवेशन के अंदर. सो हियर व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एल डैश, इट इज इनवर्स ऑफ योर टेन अल्फा. और अगर
हमारे z is equal to 1 है, तो हमारा l कितना हो जाएगा, l 10 10 इनवर्स के बराबर हो जाएगा। अब इसी पर्टिकुलर डेरिवेशन को वेयर z is equal to l1 हमने पुट किया हुआ है, इसको हम अपनी इक्वेशंस में पुट कर देते हैं जो हमने अभी कंप्यूट करी थी xp और yp। फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 2 एंड 3 xp कितना होगा, x plus z l dash cos phi। इसी तरीके से y कितना होगा, y plus z l sin phi। L1 यहाँ पे क्या है बेटा, L1 ध्यान रखना है, इट इज L1, L1 इज 1 बाई 10 अल्फा, 10 अल्फा पे डिपेंड करती है L की वैल्यू, L1 की वैल्यू। सो इट इज माय ट्रांसफॉर्मेशन मैट्रिक्स व्हिच इज फॉर्मड फ्रॉम दिस इक्वेशन इटसेल्फ। तो अगर आप इसमें मल्टीप्लाई करके देखें तो यू कैन एबल टू सी हियर, सी इफ आई मल्टीप्लाई दैट विद इक्वेशन, उसमें यहाँ पे दिस इज माय x y और ये मेरा z है और ये मेरा 1 है। यहाँ पे 1 मल्टीप्लाई विद x कितना हो गया, x 0 मल्टीप्लाई विद y कितना हो गया 0 प्लस में z मल्टीप्लाई l1 cos phi। तो फ्रॉम हियर यू कैन एबल टू फाइंड आउट दिस पर्टिकुलर इक्वेशन। सिमिलरली y के केस में देख सकते हैं x मल्टीप्लाई 0 कितना हो जाएगा 0, y मल्टीप्लाई आपका विद y मल्टीप्लाई विद दिस 1 कितना रह जाएगा y प्लस में z मल्टीप्लाई l1 cos phi। सो दिस इज माई मैट्रिक्स फॉर ऑब्लिक प्रोजेक्शन। एक चीज ध्यान रखना बेटा, इसमें फॉर द केस ऑफ ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन जिसमें एंगल इज 90 डिग्री बिटवीन प्रोजेक्शन प्लेन एंड द प्रोजेक्टर, उस केस में हमारा एल वन कितना होता है, हमेशा जीरो होता है। आप देख सकते हैं, इवन इमेजिन कर सकते हैं ऐसे, तो आपको इतना काफी इतना डिफिकल्ट टास्क नहीं है। लाइक अगर इस केस की बात करें यहाँ पे, तो ये वाला पोर्शन कितना हो जाएगा जीरो। तो ये मेरा क्या था यहाँ पे, जेड वाला पोर्शन था, जेड पोर्शन जीरो हो गया, एक्स और वाई रह गया। ठीक है, तो पैरेलल पोजीशन में सिंपली क्या करते हैं हम लोग, अगर डायरेक्शन ना गिवन हो और डायरेक्टली किसी जेड एक्सिस के रेस्पेक्ट में पोजीशन कर रहे हो, तो हमें एक्स और वाई तो हमारे सेम रहेंगे। तो हमने यहाँ पे क्या रख लिया, वन, और इस केस में कितना हो गया आपका, दिस विल बिकम जीरो। तो ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन में ये हमारा एल वन कितना होता है, जीरो होता है। So let try to understand that thing with a diagram. So this is the diagram which is trying to explain the oblique projection. ये oblique projection को explain करने की कोशिश कर रहा है। So in this particular diagram, what you find here, this is the box which you want to project on a plane. आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर मेरा L1 zero हो जाता है, ये वाला distance जो है, this is my L1. ये मेरा क्या है? L1 है, और this is the phi angle which is present in your that particular case. L1 किस पे डिपेंडेंट है, आपके अल्फा पे डिपेंडेंट है, और यहाँ पे L1 is 1 by 10 अल्फा होता है, ये आपने हमने अभी भी डेरिवेशन में देखा था। सो अगर अल्फा मिल जाए तो वी कैन एबल टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ L1, और ये एंगल जो है, ये दैट एंगल इज बिटवीन इन ऑर्डर टू वी आर गोइंग टू मेक यूज इन ऑर्डर टू हाउ मच शिफ्ट इज देयर इन दैट पर्टिकुलर डायरेक्शन। ये मेरा वहाँ पे क्या था, ए था, ये मेरा क्या था, बी था। इस तरीके से हम इस चीज को लेके चलेंगे, दिस इज माय फाई, ये मेरा फाई होता है, प्रोजेक्शन करेंगे, और दिस इज माय एल वन। सो होप सो ये आपको ऑब्लिक प्रोजेक्शन समझ में आया होगा। व्हाट इज द वैल्यूज, किस तरीके से इन वैल्यूज का यूज करेंगे हम ये पता करेंगे। नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द वेरियस टाइप्स ऑफ ऑब्लिक प्रोजेक्शन। स्टार्टिंग में आपसे कहा था देर आर टू टाइप्स ऑफ ऑब्लिक प्रोजेक्शन, वन इज कैवलियर पैरेलल प्रोजेक्शन, अनदर वन इज कैबिनेट पैरेलल प्रोजेक्शन। सो दीज टू टाइप ऑफ प्रोजेक्शन आर डिराइव्ड ऑन द बेसिस ऑफ टू वैल्यू ऑफ टेन अल्फा, वन इज वन, अनदर वन इज टू। सो अगर अगर हमारे टेन अल्फा की वैल्यू वन है, तो उस केस में एन वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इट विल रिमेन वन बाई वन। तो मतलब ये जो डिस्टेंस था, जो बॉक्स का ये आपने जो डिस्टेंस देखा था, लेट रिमेन एज इट इज, ये कितना है, वन रहेगा। बट इफ वी टॉक अबाउट टेन अल्फा इज इक्वल टू टू, तो टू के केस में एल वन कितना हो जाएगा, एल वन इज इक्वल टू वन अपॉन टू, मतलब हाफ। तो ये जितना भी पोर्शन है, ये पोर्शन कितना आ जाएगा, इसका आधा हो जाएगा, हाफ पोर्शन पे आएगा। सो इन दैट केस वन, इफ अल्फा इज 45 डिग्री, in that case what is the value of your 1045, that is equal to 1. So yahan pe 1 ho jayega, that is 10 alpha is equal to 1, or in that case what we get the Cavalier projection.
Cavalier projection कब मिलेगा जब alpha कितना हो 45 degree. So this is the value for Cavalier projection. और यहाँ पे all the line perpendicular the projection plane are projected with no change in length. जैसा कि हम देखा था वहाँ पे, तो हमारी L1 की value कितनी है यहाँ पे? In that case, that is one. जब L1 की value change one है, तो means there is no change in the length of the object. और हमारा जो object होगा, वो कैसा दिखाई देगा? As it is दिखाई देगा. Able to see that thing in the diagram. Here there are two example. यहाँ पे दो example आपको show किए गए हैं. First example when phi is 45 degree and second example phi is 30 degree. In that case ये ध्यान रखना जो length है that L1 is equal to कितना है ये one है. Means हम line को as it is draw करने without changing the length. Now let us move towards the next case, that is your cabinet projection. Cavalier projection ka hope so aapko ek cheez clear ho gaya hoga. Now we are going to move towards the cabinet projection. In the cabinet projection, if the projection angle is chosen such that so tan alpha will become 2, so ye jo result aata that will become cabinet projection. तो ये जो एंगल है इट इज अप्रोक्सीमेट 63.4 डिग्री और इसमें वैल्यू जो आ जाती है टेन अल्फा की वो कितनी आ जाती है और जो भी लेंथ होगी वो लेंथ प्रोजेक्ट लेंथ कितनी हो जाएगी लाइन ऑफ परपेंडिकुलर टू द व्यू सरफेस आर प्रोजेक्टेड एट ए वन हाफ ऑफ देयर लेंथ. यहाँ पे ये जो लेंथ है ये वाली लेंथ जो एल वन जिसे हम इंडिकेट कर रहे थे ये एल वन कितना हो गया ये एल वन हाफ हो गया आधा कर दिया और फाई हमारे 45 और 30 डिग्री पे आपने देखा है. सो व्हाट वी कैन एबल टू कंक्लूड फ्रॉम दिस थिंग हम यहाँ से क्या कंक्लूड कर सकते हैं देर आर टू पॉसिबल वैल्यू फॉर टेन अल्फा फॉर सच टाइप ऑफ प्रोजेक्शन वन इज टेन अल्फा इज इक्वल टू वन एंड अनदर वन इज टेन अल्फा इज इक्वल टू टू. व्हेन अल्फा इज 45 देन टेन अल्फा विल रिमेन वन. When angle is 63.4 degree, in that case, tan alpha is equal to 2. In the case of the Cavalier projection, the alpha is 45 degree and the length remains as it is. But in the case of the cabinet projection, in the alpha is 63.4, which means tan alpha is equal to 2. Means tan alpha is 2 means like we are going to reduce the length to the half. Hope so you get both the projection. आपको दोनों प्रोजेक्शन समझ में आ गए होंगे. मैं एक छोटा सा ओवरव्यू के साथ इसको खत्म करना पसंद करूंगा. तो हमने ऑब्लिक प्रोजेक्शन के बारे में स्टडी किया बट वी फाइंड देयर द एंगल बिटवीन प्रोजेक्टेड प्लेन एंड द प्रोजेक्टर इज नॉट इक्वल टू 90 डिग्री. यहाँ पे तीन वर्टेक्स होती है एक वर्टिकल हॉरिजॉन्टल एंड ऑब्लिक वर्टेक्स. ऑब्लिक में ऑब्लिक के केस में हम क्या करते हैं वी आर ट्राइंग टू शिफ्ट द प्रोजेक्टर विद सम एंगल दैट इज इंडिकेटेड बाय अल्फा और लेंथ ऑफ लेंथ इज कंप्लीटली डिपेंडिंग ऑन द जेड कोऑर्डिनेट एंड अल्फा वैल्यूज. सिमिलरली देयर इज वन एंगल फाई तो हमारे ऑब्लिक प्रोजेक्शन के जो वेक्टर्स होते हैं वो डिपेंड करते हैं दो एंगल्स के ऊपर अल्फा और फाई के ऊपर एंड द प्रोजेक्टेड कोऑर्डिनेट एक्स पी एंड वाई पी इज गोइंग टू बी कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ दैट थिंग. सो यहाँ पे दिस इज माई फाइनल मैट्रिक्स विच वी आर गोइंग टू कंप्यूट. तो यहाँ पे इन दैट केस यू कैन एबल टू फाइंड आउट there are two types of projection. यहाँ पे दो तरह के projection हमने देखे थे that is cavalier parallel projection and cabinet parallel projection. तो cabinet के केस में tan alpha is 2 और cavalier के केस में कितना होता है that is 45 degree. alpha is 45 degree so that tan 45 will become 1. There is no change in length but in the case of the cabinet projection the length will become half. length कौन सी वाली है length की बात हो रही है इस वाली लेंथ की ये लेंथ कितनी में आती है हाफ हो जाती है इन द केस ऑफ द कैबिनेट प्रोजेक्शन बट इन द केस ऑफ द कैवलियर प्रोजेक्शन दैट लेंथ विल रिमेन एज इट इज. सो होप सो आपको ये वीडियो समझ में आया और आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर हुए होंगे. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो. इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन पुट योर डाउट इन द कमेंट सेक्शन एंड इन द लास्ट डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल. If you subscribe,
then you can able to get the notification of newly created video. Thank you so much.